इन गर्मियों के दिनों में हम परिंदों को पानी और ठंडी छांव के लिए बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है और 2 बूंद पानी के लिए काफ़ी भटकना पड़ता है। हम सब की आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे लिए जहाँ भी हो सके, जहाँ भी पॉसिबल हो, ज़रूर पानी का अरेंजमेंट करें। हो सकता है हम बेजुबान परिंदों की दुआ से किसी की दुनिया ही बदल जाए। मेरा ये मैसेज अपने दोस्तों तक भी शेयर करें, जहाँ तक हो सके इस मैसेज को पहुँचाएं, ताकि हर परिंदा पानी पीने के लिए आसानी से पानी पी सके।